अच्छा मेरे साथ ही ये चीज होता है, पता नहीं, जब भी मैं जाऊंगी कहीं भी इनको स्कूटी पे लेके शुरू होने से पहले मेरे को मुक्का मारती है। पता नहीं इनको मेरा ड्राइविंग पे भरोसा नहीं है, और रास्ते में भी अगर थोड़ा उछल जा रहा है गाड़ी उसे मुक्का मार देंगी। नहीं उछलने के लिए नहीं मारे थे, एक गाड़ी वाला से टकरा गया ना तो मैं फोड़ दूं। हाँ टकरा, गली कितना पतला रहे। यार उसी में टकरा गई। हाँ मुक्का मारते रहती है पूरा रास्ता ऐसा ऐसा करके, कोई कोई करके और मार रही है।